नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल टूर एंड ट्रेवल्स पे हार्दिक स्वागत। आज मैं फिर से लौटा हूँ अपने चैनल पे एक न्यू वीडियो लेके। आज की इस वीडियो में हम आपको दर्शन कराएंगे ऐसे स्थान के जहाँ पर बाबा भैरवनाथ जी एक अद्भुत रूप में विराजते हैं। भगवान शिव नगरी कहलाई जाने वाली काशी में बाबा काल भैरव कोतवाल हैं। आप सभी ने तो काल भैरव मंदिर काशी के बारे में काफ़ी सुना होगा, परंतु मैं आज आपको काशी के ऐसे मंदिर में लेके जा रहा हूँ जहाँ पर बाबा भैरव का रूप बटुक भैरव की पूजा की जाती है। बाबा भैरव जी का बाल रूप बटुक भैरव कहलाता है। यह रूप राहु केतु जैसी बाधाओं को दूर करने में फलदायी है। यहाँ पर भैरवनाथ जी सात्विक, राजसी एवं तामसिक रूप में विराजते हैं। कहा जाता है कि शरद ऋतु के विशेष दिनों में बाबा का त्रिगुणात्मक श्रृंगार होता है तथा बाल रूप में सुबह भैरव जी को बटुक भैरव रूप में पूजा जाता है और भोग में टॉफी, चॉकलेट, बिस्कुट आदि चीजें चढ़ाई जाती है। दोपहर के समय राजसी रूप में चावल, दाल, रोटी आदि जैसे व्यंजन भोग लगाए जाते हैं। शाम के बाद विशेष आरती होती है जिसमें महादेव के काल भैरव रूप को तामसिक भोजन एवं मदिरा का भोग लगाया जाता है। बाबा को प्रसन्न करने के लिए मदिरा यानी शराब से नहलाया जाता है। मैं आशा करता हूँ आप सभी को मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी। तो फिर मेरी इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हाँ, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि जब भी मैं अपनी कोई न्यू वीडियो डालूँगा सबसे पहले आप तक पहुँच जाएगी।